हेलो दोस्तों, मैं आ गया हूँ। बहुत दिन के बाद वीडियो ला रहा हूँ और इस वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिएगा। और आज हम लोग खेलेंगे सबवे सफर अनलिमिटेड कॉइन्स एंड कीज। बहुत दिन के बाद मैं
मामा। दोस्तों मैं एंड कर रहा हूँ क्योंकि मुझे बाल भी कटवाने आज संडे है, तुम देख ही सकते हो। 14 अक्टूबर 8:30 बजे है। ठीक है, बाय बाय।